So hi everyone, I am Cheenu and you are watching my channel cheenu2683 and in Punjab it's cheenu2683. So guys, आ चुका हूँ मैं मैक्लोडगंज। अगर आपने मेरी पहली वीडियोस नहीं देखी तो प्लीज़ चेक इन करिए वो भी वीडियोस, बिकॉज कि ये प्रॉपर मेरा टूर था चंडीगढ़ से बीड़ से फिर मैं आया हूँ मैक्लोडगंज। बीड़ में मैंने किया पैराग्लाइडिंग, बहुत ही अमेजिंग एक्सपीरियंस था। इस वीडियो से पहले मैं दोनों की वीडियोस मैं अपलोड कर चुका हूँ, ठीक है। पैराग्लाइडिंग भी कर चुका हूँ और चंडीगढ़ टू बीड़ की ट्रिप की भी कर चुका हूँ और चंडीगढ़ टू बीड़ मोटो व्लॉगिंग की भी कर चुका हूँ। सो आप चेक इन करो वो भी वीडियोस। अगर आपने नहीं देखी तो आई बटन में भी लिंक आ रहा होगा एंड क्या कहते हैं आफ्टर दिस वीडियो भी मैं उसके लिंक डाल दूंगा। एंड मैक्लोडगंज की वीडियो स्टार्ट करने से पहले प्लीज़ यारो सब्सक्राइब कर लेना मेरा चैनल अगर अभी तक नहीं किया तो, ठीक है, और बेल आइकन भी प्रेस कर देना। सिंपल सी चीज़ है। मैक्लोडगंज पे मैंने जो रूम है वो ऑलरेडी पहले से ही प्री बुक करवा लिया था। ओनली ₹850 में मेरे को पड़ा ये रूम और नियर बागसुनाग टेम्पल है उसके बिल्कुल उसी की मार्केट में ये होटल है, होटल राकुस पैलेस। सो न्यूली बिल्ट हुआ है, रूम नीट एंड क्लीन है। अभी आपको रूम भी दिखाते हैं कैसा रूम है। अभी चलते हैं हम मार्केट में। पहले जाएंगे हम बागसुनाग टेम्पल, देन हम मैक्लोडगंज के जो मेन स्टेयर एरिया है वहाँ पे जाएंगे और बागसुनाग टेम्पल का जो वाटरफॉल है वो भी हम देखेंगे। अभी देखते हैं कि सो ये है रूम का व्यू। सामने लगेज वगैरह दिख रहा बड़ा मेरा। दिस इज द वॉशरूम एंड दिस इज द डबल बेड। काफी स्पेस है रूम में। ये बाहर की चेयर्स है एंड ये है व्यू क्या है, मार्केट है नीचे, सामने टेम्पल भी है कोई एंड ये गैलरी से व्यू है। द नेम ऑफ द होटल इज राकुस पैलेस होटल। पार्किंग भी है इनकी, लेकिन 2-3 कार की पार्किंग है। ये नीचे मार्केट है। बागसुनाग टेम्पल का वो है इस साइड। ये एंट्री मंदिर जाने की जो मेन एंट्री है यहाँ से है। ये है बागसुनाग टेम्पल। टेम्पल के सामने बिल्कुल स्विमिंग पूल है, यहाँ पे आप बाथ भी ले सकते हैं। लोग आते हैं बाथ लेने के लिए, मज़ा आता है। अब हम इस वे से जाएंगे आगे फॉल की तरफ, वाटरफॉल की तरफ। ट्रैकिंग है थोड़ी सी, लिटिल बिट, मज़ा आएगा। मेरी बैक साइड में स्विमिंग पूल है, लोग एंजॉय कर रहे हैं। मन तो मेरा भी कर रहा है बट अभी टाइम नहीं है मेरे पास, बिकॉज कि कल निकलना भी है। अब एक बार स्विमिंग पूल के अंदर चले जाओ तो बाहर निकलने का मन नहीं करता। सो इट्स अ ट्रैकिंग एरिया। यहाँ से ट्रैकिंग शुरू हो जाती है, जो मैंने अभी आपको गेट दिखाया रेड वाला। करते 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 वो ऊपर चले जाते हैं। यहाँ पे वाटरफॉल है, दिस वन। यस, ये अभी हम वो पीक तक जाएंगे। ये सारी ट्रैकिंग है। 2-3 पॉइंट्स मेन है, एक बागसुनाग टेम्पल, स्विमिंग पूल और ऊपर वाटरफॉल। और बाद में चलेंगे हम मेन स्क्वायर में।
ये वैली व्यू है, प्रॉपर वैली के बीच में वाटरफॉल आ रहा है ये वाला। अभी पास जाके दिखाता हूँ। लेट्स गो। This is the main waterfall. तो वाटरफॉल से मैं चल रहा हूँ अब वापस मेन स्केयर की तरफ, जो मेन मॉल रोड है, मॉल रोड नहीं मेन स्केयर चौक है इनका, मॉल रोड भी शायद उसे कहते हैं। तो वहाँ पे मैं जा रहा हूँ, तो देखते हैं आगे जाके मेन स्केयर की रौनक। यहाँ पे तो बहुत ही अच्छा लगा, कुछ टूरिस्ट भी मिले बहुत अच्छे से, मज़ा आया काफ़ी। तो अभी हम चलते हैं नेक्स्ट मेन स्केयर में वॉक करके, बिकॉज बाइक तो मैंने लगा दी अपने होटल में, तो अब निकालने का मेरा मूड नहीं है। तो बाकी चलते हैं अब मेन स्केयर पे, वहाँ पे देखते हैं जाके क्या है। मेन स्केयर, दलाई लामा टेम्पल एंड डल लेक की जो वीडियो होगी वो मेरी होगी नेक्स्ट व्लॉग में। टिल देन टेक केयर एंड गुड बाय एंड प्लीज सब्सक्राइब एंड लाइक एंड शेयर माय वीडियोस।